हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर साद अंसारी और आज का हमारा टॉपिक है स्नोरिंग। सोते वक्त क्या आप ज़ोर ज़ोर से खर्राटे लेते हैं? आपकी नाक बजती है? यदि हाँ तो ये वीडियो आपके लिए है। यदि नहीं तो ये वीडियो उनको ज़रूर शेयर करें जो इस समस्या से जूझ रहे हैं। आइए देखते हैं इसकी क्या वजह है। जो हमारा एयर पैसेज है, हवा आने जाने का रास्ता है, वो नैरो हो जाता है। तो जब हम सो रहे होते हैं तो सांस लेते वक्त हमारी नाक बजती है। इसके कई वजह हैं। मैं कोशिश करूंगा आपको वन बाय वन बताने का। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। पहली वजह यह है कि जब आपको सर्दी या जुकाम हो जाए जिससे आपका एयर पैसेज कंजेस्टेड हो जाता है, तो जब आप सो रहे होते हैं, सांस लेते हैं तो नाक बजती है। दूसरी वजह यह है कि अगर आपके नाक में मस्से हो गए हों तो हवा अंदर और बाहर जाने में वो रुकावट बनते हैं, जिससे भी ये समस्या देखने को मिलती है। और तीसरी वजह यह है कि अगर आपको एलर्जी की प्रॉब्लम है जिससे आपको बार बार सर्दी हो जाना, जुकाम हो जाना, छींकें आना, इन सब की वजह से भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगली वजह यह है कि अगर आपके एयर पैसेज में ट्यूमर हो गया हो, गठान हो गई हो, जिससे आपके एयर पैसेज नैरो हो जाते हैं और आपको खर्राटे जैसी समस्या का सामना करना पड़ता है। अगली वजह यह है कि अगर आपको डेविएटेड नेजल सेप्टम है, यानी नाक की जो दीवार है, नाक के बीच में जो दीवार है, ये सीधी ना होकर के थोड़ी टेढ़ी है, तो भी इस समस्या से आपको जूझना पड़ता है। आइए देखते हैं, कुछ बातें ऐसी हैं जिसे आप ध्यान से सुनेंगे और उसे फॉलो करेंगे तो ये समस्या आपकी काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। सोते वक्त पीठ के बल सीधा आप अगर सोते हैं तो करवट लेकर सोएं, इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। दूसरी बात ये कि अगर आप ड्रिंकिंग या स्मोकिंग करते हैं, आपको ड्रिंकिंग स्मोकिंग की हैबिट है, तो आप शाम को 6 बजे के बाद ड्रिंकिंग या स्मोकिंग बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और तीसरी बात ये कि अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो वज़न को कम करें, इससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। अब हम बात करेंगे कुछ ऐसी होम्योपैथिक दवाएं जो कि स्नोरिंग के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं, और अगर आप ये सब करने के साथ साथ दवाएं लेंगे तो आपकी ये समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। पहली दवा है हिप्पोजेनिनम 30, 5-5 बूंद सुबह, दोपहर, शाम। दूसरी दवा है लेमना माइनर 30, 5-5 बूंद सुबह, दोपहर, शाम। तीसरी दवा है ओपियम 200, इसको दिन में एक बार लें, और अगर आपको इन दवाओं से फ़ायदा लग रहा हो तो ये दवा को 1 से 2 महीने तक कंटिन्यू करें, आपकी समस्या सॉल्व हो जाएगी। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आपको कोई समस्या हो, क्वेरी हो, तो डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल आईडी दिया है, उस पर आप ईमेल करें। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको रिप्लाई करने का। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।